हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं फुटबॉल की। तो फिर चलिए, आप इसकी पैकेजिंग देख सकते हैं पूरी तरीके से। तो इसके बाद मिलते हैं अनबॉक्सिंग करने के बाद। तो चलिए, आप ये देख सकते हैं फुटबॉल जो ये है पूरा, और इसकी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखी हुई है। ये 726 का है। फिर इसके अंदर आता है एक स्पेशल पंप, आप ये देख सकते हैं। ये इसका पंप है, इस पर इसकी पिन भी लगी है। एक एक्स्ट्रा पिन भी आती है जो भी है अंदर। फिर ये इसका बिल है। ये फुटबॉल आप देख सकते हैं। तो सेट मिला के ये है 1100 रुपये का। तो वीडियो होता है ख़त्म। प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। तो टाटा बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।